going to tell you how to manage an input-output function. Yesterday I told you about a scanner and printer. Today I will introduce more input-output function which is unformatted. Yesterday I told you about a formatted function. Today I will tell you about an unformatted function. I/O operations are useful for program to interact with user. Stdlib is the standard C library for input-output operation. While dealing with the input-output operations in C, two important streams play their role. These are standard input or standard output. Standard input or stdin is used for taking input from device such as keyboard as a data stream. Standard output or stdout is used for giving output to device such as monitor or using input-output functionality. Programmer must include stdio header file within the program. तो आपको input output function के लिए standard input और standard output की जरूरत होती है जिसके अंदर हम program में input output करते हैं. Reading character in C. The easiest and simplest of all input output operations are taking character as an input by reading that character from standard input output keyboard. Get character functions can use to read a single character and this function is alternate to scanf function. अब आपका unformatted function में हम get character function लेते हैं जो कि scanf के एवज में यूज होता है जिसमें हम एक वेरिएबल लेंगे get वेरिएबल नेम लेंगे और गेट करेक्टर लिखेंगे. एग्जाम्पल जैसे यहाँ पे है करेक्टर टाइटल लिया हमने एक वेरिएबल और उसमें गेट करेक्टर करेंगे. देयर इज अनदर फंक्शन टू डू द टास्क फॉर फाइल गेट सी विच इज यूज टू एक्सेप्ट अ करेक्टर फ्रॉम स्टैंडर्ड इनपुट दैट इज मेंट फॉर द फाइल. सिंटैक्स इसका है इंट गेट सी फाइल स्ट्रीम स्टार स्ट्रीम. राइटिंग करेक्टर इन सी इसी तरह से हम जैसे गेट करते हैं वैसे ही पुट करते हैं. सिमिलर टू गेट करेक्टर देयर इज अनदर फंक्शन विच इज यूज टू राइट अ करेक्टर बट वन एट अ टाइम. अब पुट करेक्टर वेरिएबल नेम. अब इसका एग्जाम्पल क्या है void name character result equals to p. पुट करेक्टर रिजल्ट पुट करेक्टर backslash n. तो ये क्या करेगा p को डिस्प्ले कर देगा. Similarly, there is another function putc which is used for sending single character to the standard output. Syntax is put int c file stream. अब फाइल में क्योंकि ये यूज होता है इसलिए फाइल स्ट्रीम हर बार डिफाइन करना जरूरी होता है. Reading and writing string in C. There are two popular library function getters and putters provide to deal with a string in a C. Getters, the character getters character star str reads a line from a standard in and keep the string pointed to by the str and is terminated when the new line is read or EOF is reached. अब यहाँ पे pointer concept use हुआ है और हम character को हमने कल आपको बताया था कि जब star लग जाता है तो pointer बन जाता है variable में और हम स्ट्रिंग को रीड कर पाते हैं और अगर नहीं रीड कर पाते हैं तो एंड ऑफ फाइल और अंत में पॉइंटेड बाय द एसटीआर पॉइंटर एंड टर्मिनेटेड वन न्यू लाइन इज रीड ऑफ ईओएफ रीज और न्यू लाइन पे जब आने लगता है एंड ऑफ स्ट्रिंग हो जाता है तो ईओएफ पहुंच जाता है एंड ऑफ फाइल पे पहुंच जाता है. द डिक्लेरेशन ऑफ गेटर्स फंक्शन इज गेटर्स कैरेक्टर स्टार एस. अब इस तरह से इसको हम लोग डिफाइन करते हैं. वेयर str इज अ पॉइंटर टू द एरे ऑफ अ करेक्टर वेयर c स्ट्रिंग्स आर स्टोर. वहाँ एक करेक्टर एरे की स्ट्रिंग को वो पॉइंट करता है str पॉइंटर. पुट s द फंक्शन इज पुट s कॉन्स्टेंट करेक्टर str इज यूज टू राइट अ स्ट्रिंग टू स्टैंडर्ड आउट बट इट does not include null character. A new line characters need to be appended to the output. The declaration is syntax in put as constant character star str. Where
str is the string to be written in a C. अब यहाँ पर put s जब हम करते हैं तो ये string के pointer में जो value होती है वो आपकी print हो जाती है. Reading and file. अब third हमारा format जो ऊपर बताया है get C. It's read the single character from given input string and return the corresponding integer value. Typically ASCII value of read character on success. It's written end of file on failure. लेकिन end of file तब देगा जब आपका वो read नहीं कर पाया, string में कुछ नहीं होगा. Int get C file string, जैसा कि हमने ऊपर आपको बताया था कि file में जब हम read करते हैं तो put C और get C कैसे करते हैं. अब गेट सी करने के लिए एग्जाम्पल हमने जो दिया है यहाँ पर वो है इंट मेन प्रिंट एफ परसेंट सी गेट सी एस टी डी इन. अब एस टी डी इन क्या है, आपका स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट रिटर्न जीरो. इनपुट जी करेंगे तो आउटपुट जी प्रिंट हो जाएगा. The difference between get C and get character. अब दोनों में क्या difference है? It get C can read from any input string, but get character read from standard input. So get character is equivalent to the get C std in. अब get C जो करेगा वो आपका non-standard उससे file से read करता है, और जबकि get character जो होता है वो standard output input करता है. getch. getch is a non-standard function and is present in a folio.h header file, which is mostly used by MS-DOS compiler like TurboC. It is not part of a C standard library or ISOC, nor it is identified by POSIX like above functions. It's read also a single character from keyboard, but it does not use any buffer, so the enter character is immediately returned without waiting for the enter key. Syntax is the getch. Example for getch in C, stdioh and conio.h. In main printf percent C getch return 0. अब आप जब कोई भी एंटर करिएगा वैल्यू तो प्रोग्राम टर्मिनेट इमीडिएटली, बट व्हेन यू यूज डॉस शेल इन टर्बो सी इट शो द सिंगल जी दैट इज जी. अब अगर आप टर्बो सी यूज कर रहे हैं तब तो वो जो भी करेक्टर आप इनपुट करिएगा वो दिखेगा, और अदरवाइज वो टर्मिनेट हो जाएगा. और गेट सी एच में क्या करेगा, लाइक गेट सी एच सी एच ई, दिस इज ऑल्सो नॉन स्टैंडर्ड फंक्शन प्रेजेंट इन folio.h. जैसे गेट सी एच होता है उसे गेट सी एच ई होता है. डिफरेंस क्या होता है, इट रीड्स अ सिंगल करेक्टर फ्रॉम द कीबोर्ड एंड डिस्प्ले इमिडिएटली ऑन आउटपुट स्क्रीन विदाउट वेटिंग फॉर एंटर की. इसमें सी एच में एंटर करना पड़ता है, सी एच ई में एंटर नहीं करना पड़ता है. इंट सी एच ई void. एग्जाम्पल फॉर गेट सी एच ई इन सी इज इंट मेन प्रिंट एफ परसेंट सी गेट सी एच, क्योंकि परसेंट सी क्यों लिख रहे हैं, कल हमने आपको बताया कि जब करेक्टर रीड करना होता है तो परसेंट सी लिखते हैं. तो गेट सी एच ई लिखेंगे लेकिन विदाउट एंटर की, इट इज नॉट बफर्ड. प्रोग्राम टर्मिनेट्स इमीडिएटली, बट व्हेन यू यूज डॉस शेल इन टर्बो सी डबल जी दैट इज जी जी. Now put C and function in C. अब इसको put C हम लोग ने एक लाइन में बस केवल ऊपर डिफाइन किया था, अब इसको डिटेल में देखते हैं. The put C function is defined in stdio.h header file prototype. Put C constant लेते हैं, फिर character define करते हैं, file string define करते हैं. Parameter में क्या क्या आया, constant character ch and file name. Return type क्या होती है, इसकी int होती है. In the file use of function handling through the
input C function, we write the character from the std into input file stream and increment the file position pointer. The prototype of function putC is putC constant character string file name. अब प्रोटोटाइप क्या होता है, कोई भी फंक्शन यूज करने से पहले हमको उसको मेन से पहले डिफाइन करना था, जिसको हम प्रोटोटाइप कहते हैं. इट्स रिटर्न द इंटीजर वैल्यू विच इज कन्वर्जन ऑफ द अनसाइंड करेक्टर. इट ऑल्सो रिटर्न यूएफ इफ द एरर अकर व्हेनेवर देयर इज अ बाइनरी फाइल चेक फॉर एरर विद द फॉर्म फंक्शन एफ एरर. और अब तब एरर देगा जबकि एंड ऑफ फाइल होगा. पुट सी एग्जाम्पल. अब इसका एग्जाम्पल बड़ा है, जिनको थोड़ा से सी आता है उनको समझ में आएगा. कोई बात नहीं है, हम उसको बता देते हैं, आगे जब हम फाइल पढ़ाएंगे तो उसको एक बार फिर क्लियर कर देंगे. इसके लिए हमें दो हेडर फाइल चाहिए, stdio और stdlib. इनिशलाइज करेंगे फाइल पॉइंटर को, फाइल स्टार एफ लिखेंगे, करेक्टर डिफाइन करेंगे ch. फिर फाइल को ओपन करेंगे, इंक्लूड हेल्प डॉट txt एक फाइल बनाएंगे और इसमें राइट मोड में खोलेंगे. अब ये मोड ओड क्या होता है कि ये इनिशियल वालों को नहीं समझ में आएगा, लेकिन जिनको थोड़ा सा सी आती है उन लोग को समझ में आएगा. अब इसमें प्रिंट एफ एंटर फाइल करेक्टर करेंगे फॉर इंट आई इक्वल्स टू जीरो, आई लेस देन फाइव, आई प्लस प्लस. तो स्कैन परसेंट सी एम्परसेंट ch करेंगे तो करेक्टर रीड करेगा, और जब पुट सी करेंगे तो सी एच कॉमा एफ कर देंगे, तो फाइल पॉइंटर के थ्रू वो इस करेक्टर को फाइल में लिख देगा. एफ फ्लैश करेंगे तो आपका स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट बफर जो होता है वो क्लियर हो जाएगा. क्लोज द फाइल आफ्टर राइट ऑपरेशन. अब जब लिख जाएगी फाइल में तो हम क्या करेंगे, हम फाइल को क्लोज कर देंगे, और क्लोज करने के बाद फिर से ओपन करेंगे. किस में करेंगे, रीड मोड में. अब रीड मोड में उसी फाइल को जब हम खोलेंगे और प्रिंट एफ राइट ऑपरेशन इज ओवर एंड फाइल इज रेडी फॉर रीड ऑपरेशन. अब यहाँ पे प्रॉम्प्ट डाल देंगे और उसके बाद वाइल लूप लगा देंगे और एंड ऑफ फाइल को चेक करेंगे. कब तक वाइल लूप को लूप करेंगे, जब तक कि फाइल नॉट ईओएफ हो जाएगी, फाइल एंड ऑफ फाइल को चेक करेगा. सी एच गेट सी. अब यहाँ पे गेट सी करेंगे तो जो हमने पुट सी किया था उसको वो रीड करेगा, कहाँ से, फाइल पॉइंटर के थ्रू, और प्रिंट करेंगे हम तो वो करेक्टर जो फाइल से रीड किया है वो प्रिंट हो जाएगा. अब दो फाइल को हम क्लोज कर देंगे और रिटर्न कर देंगे. तो इस तरह से गेट सी और पुट सी काम करता है. इस प्रोग्राम को आप रन करके देखिएगा तो आपको समझ में आएगा, और नहीं समझ में आएगा तो जब हम फाइल पढ़ाएंगे तो फिर से इसको आपको बता देंगे. नाउ पुट करेक्टर एंड पुट एस फंक्शन ऑफ stdio डॉट हेडर. हेडर फाइल इज सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज एंड यूज इट पुट स्ट्रिंग एंड करेक्टर ऑन कंसोल. द फंक्शन पुट एस. पुट एस इज यूज टू प्रिंट अ स्ट्रिंग, वाइल पुट करेक्टर फंक्शन इज यूज टू प्रिंट द करेक्टर एज देयर नेम स्पेसिफाइज. The functions are from the studio.h class doing the job related to the string. अब put s क्या करेगा, I am a string. तो ये output क्या दे देगा, जो आपने string दी है उसके अंदर वो print कर देगा. और put character क्या करेगा, put quotes में a लिखा तो output क्या करेगा, एक character कर देगा. You can also print f which have more option than these two functions. पुट एस एंड पुट करेक्टर फंक्शन एग्जाम्पल इन सी. अब इसमें और भी एरे के थ्रू इन्होंने एडवांस बताया है. तो इसमें इन्होंने एक एरे ए डिफाइन किया, एक बी डिफाइन किया, करेक्टर सी लिया, कमिंग स्ट्रिंग इन ए एंड बी. अब ए में हमने स्टोर किया इंक्लूड हेल्प, और बी में हमने स्टोर किया आई हेल्प. जब दोनों इसमें strcpy एक स्ट्रिंग फंक्शन है जिसके थ्रू उन्होंने इसको कॉपी कर दिया है, पुटेस ए एंड पुटेस बी करते हैं तो जो चीज़ कॉपी हुआ है वही आपका प्रिंट हो जाएगा. और करेक्टर जब हम प्रिंट करेंगे तो हमने एक लूप चला दिया. लूप अभी आपने पढ़ा नहीं है तो इसको पढ़ा देंगे हम. अभी इसको बस जस्ट समझ लीजिए कि जेड टू ए ये प्रिंट कर देगा आपका. क्यों, क्योंकि Z हमारा मैक्सिमम है, इसलिए यहाँ पर C माइनस माइनस हो रहा है, क्योंकि इसकी ASCII वैल्यू इसमें जाएगी और ये प्रिंट कर देगा.
डिफरेंस बिटवीन फॉर्मेटेड एंड अनफॉर्मेटेड फंक्शन। अब हमको ये पता होना चाहिए कौन से फंक्शन फॉर्मेटेड हैं कौन से अनफॉर्मेटेड हैं। तो फॉर्मेटेड फंक्शन में हमारा प्रिंट अप और स्कैन अप आता है। स्कैन अप क्या होता है, दिस फंक्शन इज यूज टू रीड वन और मल्टीपल इनपुट फॉर्म फ्रॉम द यूजर एट द कंसोल। कंसोल से रीड करता है। दिस फंक्शन इज यूज टू डिस्प्ले वन और मल्टीपल वैल्यूज इन द आउटपुट टू द यूजर एट द कंसोल। अब ये जो होता है ये यूजर के कंसोल से रीड करता है और ये प्रिंट करता है। तो और ये फॉर्मेटेड क्यों होता है, क्योंकि कल आपको हमने बताया कि फॉर्मेटेड स्पेसिफायर हम इसके साथ यूज करते हैं और फाइल हमारी मॉडिफाई हो जाती है इस कायदे से, उसमें जिस फॉर्म में चाहे हम फॉर्मेट यूज करके स्कैन भी कर सकते हैं और प्रिंट भी कर सकते हैं। अनफॉर्मेटेड इनपुट आउटपुट फंक्शन आर द मोस्ट बेसिक फॉर्म ऑफ इनपुट एंड आउटपुट। दे डू नॉट अलाउ टू सप्लाई इनपुट और डिस्प्ले आउटपुट यूजर डिजायर फॉर्मेट। अब इसमें हम क्योंकि इनको फॉर्मेट नहीं कर सकते हैं इसलिए इसको अनफॉर्मेटेड कहते हैं, जिनके एग्जाम्पल गेट सी एच, गेट सी एच ई, गेट गेट करेक्टर, गेट एस, पुट करेक्टर है, अभी जो हम लोग ने ऊपर पढ़ा। अब इसमें डिफरेंस क्या है, गेट सी एच रीड द सिंगल कैरेक्टर फ्रॉम द यूजर एट द कंसोल विदाउट इकोइंग इट। बिना स्क्रीन पे दिखे ये कैरेक्टर कंसोल से लेता है और आप स्क्रीन को थोड़ी देर के लिए रोक सकते हैं गेट सी एच यूज करके। गेट सी एच ई रीड द सिंगल कैरेक्टर फ्रॉम द यूजर एट अ कंसोल एंड इकोइंग इट। अब इसको ये इसमें क्या होता था कि आप करेक्टर जो लेते हैं वो स्क्रीन पे दिखता है। गेट करेक्टर क्या करता है, रीड अ सिंगल करेक्टर फ्रॉम यूजर एट अ कंसोल एंड इको इट बट नीड एंटर की टू बी प्रेस्ड एट द एंड। अब इसमें क्या होता है, इन दोनों में एंटर की यूज नहीं होता, इसमें क्या होता है आपका एंटर की यूज होता है गेट करेक्टर जब आप करते हैं। गेट एस क्या होता है, रीड अ सिंगल स्ट्रिंग एंटर बाय द यूजर एट द कंसोल, इसमें भी एंटर करेक्टर एंटर प्रेस करना पड़ता है। पुट एस display the single string value at the console and put ch display the single character value at the console. put character क्या करेगा, display a single character value at the console. इस तरह से formatted और unformatted function हम input out में output में use करते हैं। So this is all to deliver. If you like it, please share and subscribe my channel Ratan Agarwal IT Informer to get more this type of video in C and learn C. Watch full video and if any problem then ask me. Follow my all social media link, join my Telegram channel, go to my community, answer on polls and comment on video. Thank you.